हेलो दोस्तों, हमारे सारे कबूतर उड़ गए। अब हमारे कबूतर कैसे आएंगे दोस्तों? पूरे कबूतर उड़ गए, हम बहुत परेशान हो रहे हैं दोस्तों। आप बताओ क्या करें दोस्तों, हमारे पूरे कबूतर उड़ गए दोस्त। हेलो दोस्तों, आज हमने कबूतर खोले हैं और हम आपको बता रहे हैं, हम जो दो आज के बच्चे लेके आए थे पेंसियों में से, तो वो बड़े हो गए हैं दोस्तों। हमने कबूतर खोल दिए हैं, सारे कबूतर खुल गए हैं, सारे कबूतर खोल रहे हैं, घूम रहे हैं। और इसी बीच में हमारे साथ में दोस्तों हमारे सारे कबूतर उड़ गए और हम देखते रह गए। चील आ गई, चील ने सारे कबूतर उड़ा दिए दोस्तों। अब कैसे आएंगे दोस्तों? कबूतर हमारे उड़ गए। और ये देखो, एक आ गया कबूतर, फैंसी उड़ गया था, वो भी आ गया। और कबूतर ऊपर उड़ रहे हैं, देखो दोस्तों, आपको बता रहे हैं हम, ये हमारे कबूतर उड़ गए दोस्तों। अब कैसे आएंगे ये? हम बहुत सारे परेशान हैं दोस्तों। और कबूतर अब आएंगे कि नहीं आएंगे? हमारे कबूतर कम हो जाएंगे दोस्तों। और दोस्तों, आप आ जाएंगे कि नहीं आ जाएंगे दोस्तों? कमेंट में बताएं। एक कबूतर और आ गया, दो